हमारे मोइन भाई। सो गाइस हमारा गोप्रो टूट गया यूसमर्ग पहुंचते पहुंचते। ये जो टाइगर अच्छा अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, आपके घर वाले भी सब अच्छे से होंगे। तो आज बहुत टाइम के बाद ब्लॉग डालना है। आज का प्लान है हमें जाना है आज यूसमर्ग। देखेंगे वहाँ पर क्या क्या सीन रहेंगे और आपको भी दिखाएंगे। तो आप हमारे साथ बने रहे, मिलते हैं आपसे थोड़ा आगे। तो जी गाइस हम निकल चुके हैं और ये मेरे साथ है मिस्टर हाशिम। क्या हाल है हाशिम ब्रो? हाय गाइस। तो आगे क्या क्या सीन रहेंगे आपको भी दिखाएंगे, तब तक हम सिक्योरिटी बार। तो ये आ चुके हैं हमारे साथ नए साथी, हमारे मोइन भाई। A few inches later. हमारे दो बंदे मिलते से और अभी हम चल रहे हैं। A few moments later. was divas. One hour later. सो गाइस हमारा गोप्रो टूट गया यूसमर्ग पहुंचते पहुंचते। ये जो इंसान है इसी ने हाथ से गिरा दिया। अब एल्फी लाना पड़ा, 5 रुपए का एल्फी, वो भी 10 में मिला। ये मसाल वाला है, 10 रुपए का बजाय 50 में देता है कंजूस। क्या मतलब A few moments later. सो गाइस हम पहुंच चुके हैं यूसमर्ग। आप देख सकते हैं ये है हमारा ये बेचारा गमगीन आशिक है हमारा एक। मैंने मन है ना, मैं कैसी ना बात कर गावा। A few inches later. ऐसा तुम फोटो लो मुझे ना अब उसमें मैं चेक किया एक ही दिया लंगा। ये इसमें टाइटिंग करनी है बस A few moments later. गाइस अभी बज रहे दोपहर के 1:15। तो खाना हो चुका। अब देखेंगे कहाँ जाएंगे और आपको भी दिखाएंगे, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। सो गाइस अभी हम निकल चुके हैं बरगाह की तरफ, नॉट दरगाह, इट्स बरगाह। तो देखेंगे क्या क्या सीन रहेंगे वहाँ पर और आपको भी दिखाएंगे। ये मेरे साथ है यहाँ पर मोइन चोले इसको बोलते हैं, और पीछे से आप देख सकते हैं
मिस्टर बख्तावर, मिस्टर जाहिद भाई और आगे है मिस्टर हाशिम और बड़ा भाई। देखेंगे क्या क्या सीन रहेंगे वहाँ पर और आपको भी दिखाएंगे, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। और आप देख सकते हैं वहाँ पर गाड़ी फंस गई है। अब हम इधर ही रखेंगे, अब अपना ट्रांसपोर्ट, हमारी स्कूटी बाइक्स इधर ही रखेंगे और यहाँ से जाएंगे हम पैदल ही। तो मिलते हैं आपसे थोड़ा आगे। 1 hour later. ओह, देखिए हम बरगाह की ओर बढ़ रहे हैं। हमारे नौजवान साथी ये है, ये बेचारा थक गया। ये ले रहा है स्नैप यहाँ से। गए हो देखिए वो हमारा बंदा कहाँ है। A few moments later. Saçma bir. Ey lan bir canavar ki oyun katar. Ya ikio Goa nuna Goa pud. Ya pakadestina canavar ki ka. Thousands of tears later. ये बेचारा थक गया, बहुत थक गया। बरगाह तक लगन 6 घंटे पका अब हम जाएंगे यहाँ पर। वस बजे कस बजे? वस बजे सौद कम से कम वो तो 6 तौर बरगाह 6 बजे तक पहुँचेंगे। वन तम ब्रोट जगह है, तथ वन क्या ड्रगोला ड्रगोला। क्या ड्रगोला युतु क्या ना देखेंगे वहाँ पर क्या सीन रहेंगे और आपको भी दिखाएंगे। इरादा ट्रैकिंग करने हम लेकिन ट्रैक करने नहीं आए थे जी। वो जुट नफर बरादर सो बड़ा भाई नाम को जिसको जानते हैं, वो सबसे आगे है। वो सारी खुद ब्रोट तमिश आदत पकन। ये नहीं, उससे आगे वाला बंदा है। जाहिद सोब गो उमर इब्न कादिर साहब तुम यह कोत वोत नफर नामो निशान तुम हापतन खया मोनो खया यह पाई वह पकान ये ट्रैकस पे कोत वातो हापुत वापुत ना समखि तमिस करो सलामा वलामा तो पत वसो वापस। स्कूटी थम यूसमर्ग तथ का पार्ट कनमत तथ कनमत पाई तती आब खुदा करा मगर बुन ऑफ रोडिंग गाड़ी हावो तुम ये ऑफ रोडिंग ग बरगाह तान बुन वो जिप्सिया सह गो तुम बड़ा भाई वो तो बड़ा भाई पकान हुन दोन अता पता मे बसा बोन कन टाइगर ओतर बादम वारी बोन कन गुजर बे दोपन हर कन आब तुम पो तपरी तपर सीनरी असल ये सीनरी बड़ कुल आमुत लेकिन वाटरफॉल असल ब्यूटी असल योर ग जंग पन्न गुत्राने अगर हापस वापस ध्यान मस्ट विजिट दिस प्लेस। 1 hour later. गाइस 2:30 बज गए, अभी हम चल ही रहे हैं
उसकी तरफ, क्या बोलते थे, नाम याद नहीं रहा उस जगह का। अभी हम चल रहे, अभी पता नहीं कितना चलना है, बोल रहे हैं आधा घंटा अभी और लगेगा, अभी पता नहीं कितना टाइम लगेगा। हमारे दो बंदे नीचे ही बैठे, मुइन भाई और बख्तार भाई। ओहो, यहाँ से रास्ता कच्चा है बहुत। आपसे मिलते हैं फिर सीधे वहीं पर, तब तक के लिए बाय। 6 hours later. देख सकते। Şikayet et Zayda. Zahid. Şikayet. सो गाइस, हम अब वापस जा रहे हैं क्योंकि पता नहीं कितना टाइम लगेगा वहाँ तक, जहाँ तक हमें जाना था 2-3 घंटे और लगते शायद। तो अब हम जा रहे हैं वापस। हमने यहीं पर एंड किया, यहाँ से अब आए हम वहाँ पर जा रहे हैं। हम 4 बंदे, 2 बंदे वहाँ नीचे वेट कर रहे, वो आ नहीं पाए हमारे साथ क्योंकि वो थक गए। तो मिलते हैं आपसे सीधा नीचे, तब तक के लिए बाय। A few moments later. हमारे 2 बंदे यहाँ पर है। बहुत मिले ऐसी मीटर मैं बस 2 घंटे गई या 2 बजे से खसा। सो गाइस, हम अब घर की ओर वापस बढ़ रहे हैं। देख सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ से मौसम भी खराब है, थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है, इसलिए हमने आधा ही ट्रैक किया आज। अब हम इंशाल्लाह देखेंगे कब आएंगे, तो तब पूरा चढ़ेंगे ऊपर। 6 hours later. वापस अब पाकिया बैठो। A few inches later. One hour later. A few inches later. अच्छा अच्छा। कि आप सबने इस ब्लॉग को बहुत काफ़ी ज़्यादा एंजॉय किया होगा। तो ये ब्लॉग का दूसरा दिन है, क्योंकि
कल एक तो ज़्यादा ही मैं थक गया था और ऊपर से मेरे फ़ोन की बैटरी लो थी, तो मैंने सोचा अब व्लॉग को कल एंड कर देते हैं। अब इस व्लॉग को यहीं पर एंड कर देते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।